यहां मैं एक बड़ी अहम बात कहने वाला हूं हम में से अक्सर लोग ये कहते हैं कि रमजान में टाइम का पता नहीं चलता यह हकीकत है इन अ ब्लिंक ऑफ अ सेकेंड बी ओवर हमारी मसरूफियात हैं चीजें इतनी तेजी के साथ गुजरती हैं कि आज रमजान शुरू होता है एक अशरा ख़त्म हुआ दूसरा अशरा खत्म हुआ और मालूम ईद आ गई और हम में से अक्सर लोग फेल इसलिए हो जाते हैं कि हम ये कोशिश करते हैं कि वह मैं कुरान पढ़ूंगा और मैं पारा पढ़ूंगा जब मैं वीकेंड आएगा जब मेरा थोड़ा मुझे दो चार घंटे मिलेंगे मैं आपको एक बड़ी कीमती बात बताता हूं कि मैं अमला जिंदगी में देखता हूं कि जब मैं अपनी क्लिनिक में होता हूं तो मैं बहुत सारे कामों को डिले करता हूं कि इन्हें वीकेंड पे करूंगा बखुदा वीकेंड आता है और उनमें से बेशतर काम मैं नहीं कर पाता लेकिन जब मैं ये फैसला करता हूं कि अपने मसरूफ़ स्केजुअल के दौरान ही मैं सारे कामों को निपटाने की कोशिश करूंगा 90 ऑफ द टाइम ये होता है कि मैं अपने सारे काम खत्म कर देता हूं वीकेंड से पहले और मैं वीकेंड पे बिल्कुल फिर अपने आप को फारिग करता हूं ये जो चंद मिनट मिलते हैं ना हमें अपनी मसरूफियात के दरमियान इन चंद मिनटों को हम जाहिर कर देते हैं इनसे फायदा उठाइए कुरान को मुसफ को अपनी टेबल पर खुला रखिए पेशेंट देखने के दौरान कारोबार के दौरान जॉब के दौरान आपको चंद मिनट मिलते हैं उन चंद मिनटों में आप एक आयत पढ़ लीजिए उसकी तफसीर पढ़ लीजिए आप ये देखेंगे एंड ऑफ द डे कि आप इतना अचीव कर लेंगे कि आप खुद हैरान रह जाएंगे इन चंद मिनटों की वैल्यू और कीमत उसको समझने की कोशिश कीजिए उसका फ़ायदा उठाइए इन चंद मिनटों में आप देखेंगे कि आप बहुत कुछ कर सकेंगे